नेताजी सिगरेट पी रहे थे क्या? हाँ अपने साले धूम्रपान पे आज मेरा भाषण है और हम सिगरेट पियेंगे। अच्छा चलो मेरे भाषण का टाइम हो गया है। चलो ठीक है। कि सिगरेट से हो रहा है जान का नुकसान। और आपकी स्पीच सुन के लगता है हम लोग हो जाएंगे बेजान। हाँ हाँ सही कहा। हाय हाय साले तुमको बहुत मजा आ रहा है। वैसे हो तो गई है कॉमेडी शायरी। तुम साले पिए हो पिए की तरह रहो, ज्यादा मजा ना लो। ये लो तुम्हारा